these dasis to sweep the kunja of Srimati Radharani, then my position, I have attained the highest position, the highest possible position. So the ability of Srimati Radharani to attract Krishna is unlimited. And those who are situated nearmost to Srimati Radhika, they will also taste this same ras. Through the potency of Radha, they will be able to taste this ras, which she is extracting from Krishna. So Krishna, he becomes completely overwhelmed by Radha. He cannot tolerate the separation of Radha. Once Krishna was in the forest, very near to Srimati Radhika's home in Yavatgaon. And he was lamenting and holding his head and expressing to his cowherd friends, especially Subal, that, oh, what can I do? What can I do? Srimati Radhika, it is impossible for me to see her and to make an arrangement that we will be able to meet. Can you please do something? Can you please arrange somehow or other? Otherwise, I will die. So then, Subal told, okay, I will make some arrangement. And he went there to the house of the mother-in-law, Jatila, of Srimati Radharani in Yavat. And when he came there, she saw, oh, Subal, what are you doing here? Oh, I am just looking somewhere. My calf has gone somewhere. I'm looking for him. And then he came into the house. And when he came into the house, he went into the, secretly to see the room where Srimati Radhika was staying. And there he met with her and her maidservants. And he told to her how Krishna was dying in separation from him. So he had one plan. Because Subal Saka, he looks very similar to Srimati Radharani. His beautiful features very much resemble Srimati Radharani. So he made one plan, because Radha could not escape from the house. So he told, all right, you take my cowherd boy clothing, and I will take your clothing. And in this way, you will be able to exit the house. So they exchanged clothing, and then they gave one very small calf, so that Srimati Radhika could hold this on her chest, and she would not be noticed as she was trying to leave the house. So then as she was going out of the house, oh, then Jatila saw, oh, Subal, you found your calf? And she said in Subal's very same voice, yes, yes, I have found. Now I'm going. Thank you very much. And then she came out, and she very quickly, by the indication of Subal, she knew where Krishna was waiting, nearby the very edge of the forest. So she came there, walking stealthily through the forest. And when she came some distance away, she saw that Krishna was there, and he was lamenting like this. And then she came closer, and then Krishna looked up and said, oh, Subal, Subal, were you able to arrange? Could you bring? And Subal told, and then Srimati Radhika told, in like the voice of Subal, oh, it was very difficult. I could not arrange. It was not possible. And then Krishna, oh, what shall I do? What shall I do? And then Subal came, and then Radhika came closer, and she said, oh, but if you like, well, I can make some arrangement with Chandravali. Krishna told her, Chandravali, what is this? How is it possible? Can yogurt ever satisfy the desire for milk? It is not possible. So then, at that time, Srimati Radhika came closer, and she told, oh, you do not recognize your beloved? And then Krishna looked up, and he saw, oh, actually, it was Radhika. And in this way, they were able to meet. So Krishna, is always feeling these moods of separation from Radha. No one else and nothing else can satisfy Krishna. Only Srimati Radharani. So therefore, she is the Ujjvala Rasel Acharya. She is the very topmost teacher of Ujjvala Rasa. Everyone, all the gopis are learning from him, from her, and she is the only personality in the entire creation who can fully satisfy Krishna's transcendental desires. So without taking shelter of the lotus feet of Radhika, it is not possible to approach Krishna. So Bhaktivinoda Thakur is telling
Radhikara Dasi Jadi Hoy Abhiman Shikra Mili Tava Gokula Khan. If anyone wants to approach Krishna, Gokula Khan, then they will have to become Radhikara Dasi, and it will be very easy for them. ज्ञानांजनशलाकया चक्षुर्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकाय यस्तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः श्री राधा करावचित पल लभबल हरि के राधा पदांक विलस मधुर स्थली के राधा जस मुखर मत खंगांग बलि के राधा बिहार विपिने रमतांग मन में राधा बिहार विपिने रमतांग मन में। मैं सबसे पहले अस्मद गुरुपाद वदमम नितलीला प्रविष्ट श्रीमद भक्ति श्री रूप सिद्धांत गोस्वामी महाराज जी के चरण कमल में अनंत कोटि साष्टांग दंडवत प्रणिपात करता। तत्पश्चात अस्मदीय सिख गुरुपाद वदमम परिप्राज का आचार्य त्रिदंडी स्वामी से श्रीमद भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज जी को चरण कमल में श्रद्धा पुष्पांजलि प्रदान करता हूँ। उपस्थित त्रिदंडी पाद एवं ब्रह्मचारी एवं गौरवगत सज्जनों के चरण में यथायोग्य प्रणाम करता हूँ। श्रील महाराज जी का आदेश है श्री राधा तत्व को ऊपर में कुछ बताने के लिए, लेकिन राधा तत्व बहुत गंभीर है। जिस राधा रानी का महिमा स्वयं श्याम सुंदर भी पार नहीं पाते हैं। श्री राधा जी की इतने महिमा है। श्री श्याम सुंदर जब इसी धराधाम में आए हुए कौमार पौगंड और अपना कैसर लीला को संपूर्ण सार्थक करके पौगंड लीला पौगंड उन्होंने कौमार लीला में हुए बात्सल रस का आस्वादन किया, पौगंड लीला में हुए सख्य रस का आस्वादन किया और कैसर लीला में हुए संपूर्ण मधुर रस के, और मधुर रस में जो सर्वोत्तम जो लीला श्री रास लीला को उन्होंने आस्वादन किया। सब कुछ आस्वादन करने का बाद में भी जब हुए इसी जगत छोड़ करके जब हुए अपना गोलोक वृंदावन में गए, वहां पर बैठ करके सोच रहे हैं। देखो मेरे मन में जितना अभिलाष थी सारे अभिलाष को मैंने पूर्ण किया है, लेकिन एक चीज तो मेरे दिमाग का बाहर चला गया। जो एक चीज को मैं समझ नहीं पाया वो क्या था, जो कि स्वयं अखिल रसामृत मूर्ति, जो स्वयं रस वैस रसम जवायाम लब्धानंद भवती, जो स्वयं आनंद के सिंधु है, जो संपूर्ण रस के मूल स्वरूप है। लेकिन आज वे गोलोक वृंदावन में बैठ करके सोच रहे हैं, मेरे सब कुछ मैंने आस्वादन किया लेकिन तीन चीज मेरा आस्वादन का वस्तु मेरे दिमाग से बाहर चला गया, वो क्या है। कहते राधा या प्रणव महिमा की दृश्यम जैन अद्भुत मधुरिमा मध्य। कहते राधा जी का जो प्रेम की महिमा मैं स्वयं रस स्वरूप होने पर भी, अखिल रसामृत मूर्ति होने पर भी, लेकिन
राधा जी का जो प्रेम का महिमा, मैं वह चीज को नहीं समझ पाया। राधा रानी का जो प्रेम, राधा रानी जब जब मेरे को दर्शन करती हैं, तब तक राधा रानी कहती हैं, ये कौन है हे ललिते, ये कौन है? मैं तो अभी कभी जिंदगी में इनको कभी मैंने देखा ही नहीं। मैं राधा जी को दर्शन करके मेरे मन में जो आनंद होता है, जब राधा रानी मेरे को दर्शन करती है, तो कोटि गुण उनके अंदर में आनंद प्राप्त होती है। मैं राधा रानी को दर्शन करके मैं कभी मुरझा नहीं होता, लेकिन राधा रानी जब जब मेरे को दर्शन करती हैं, पता नहीं उनके अंदर में स्नेह, मान, प्रणय, राग, अनुराग, महाभाव, मदनाक, मादनाक, पता नहीं कितने कुटाइमित मुता, कितने तरह चित्र जल्प, क्या क्या उनके अंदर में भावना है। फिर राधा जी के अंदर में ये प्रेम की महिमा क्या है, और मैं स्वयं और राधा रानी मेरे प्रेम का गुरु है। किसी समय राधा किसी सखी वृंदा जी को पूछ रही, वृंदा तुम कहाँ से आ रहे हो? कहते राधा कुंड से मैं आ रही हूँ। कहते राधा कुंड से, तुमने राधा कुंड में क्या देखा? कहते वहां पर मैं देखा श्याम सुंदर नृत्य सीख रहे हैं। कहते नृत्य सीख रहे हैं? कहते हाँ। कहते उनको नृत्य सिखाने के गुरु कौन है? कहते राधा कुंड में जितना लता बता, वहां पर जितना वृक्ष है, उसको राधा रानी को स्वरूप मान करके, सर्वत्र राधा जी का स्वरूप मान करके, वो लता बताओं से ही ये नृत्य को शिक्षा कर रहे हैं। इसलिए स्वयं राधा रानी विभुर अपि कलयन, स्वयं स्वयं प्रेम के चरम, जहां पर प्रेम बढ़ते बढ़ते जहां पर वो कभी जा नहीं सकता है, लेकिन उसको बाद में भी कृष्णा कृष्णा, जब राधा रानी एक स्वच्छ दर्पण है, कृष्ण जब वो दर्पण के सामने खड़े होते हैं, जहां उनको सौंदर्य बढ़ते बढ़ते जहां तक जा सकता है, लेकिन वहां तक जाने पर भी, लेकिन राधा रानी रूपी स्वच्छ दर्पण के सामने जब कृष्ण खड़े होते हैं, पता नहीं कृष्ण का स्वरूप वहां पर नए नए रूप में प्रतिभात होती है। और राधा जी का प्रेम भी, दोनों के अंदर प्रेम बढ़ते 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 राधा जी का प्रेम इतने उच्च तक पहुंचते हैं, जहां पर श्याम सुंदर फेल हो जाते हैं। और कृष्ण का अंदर में जो माधुर्य है, कृष्ण अंदर में ऐसे माधुर्य है, स्वयं लक्ष्मी भी कृष्ण सौंदर्य को श्रवण करके, वो भी जो आचरण थे तप, वो भी वैकुंठ छोड़ करके, नारायण को छोड़ करके आकर के बेल वन में कठोर तपस्या कर रही हैं। और उनका तो बात छोड़ दो, स्वयं कृष्ण ही अपना रूप, जब ब्रजेंद्र नंदन श्याम सुंदर का सौंदर्य हमारा मथुरे से कृष्ण श्रवण करते हैं, कहते कृष्ण ने माधुर्य देखी वासुदेव रखो, और उनको बात छोड़ दो, कृष्ण स्वयं अपना रूप को दर्शन करके कहते हैं, अपर कलित पूर्वम कश्च मत कारकार, ये कौन है? कभी तो मैंने ऐसे सुंदर रूप को मैंने देखा नहीं, और उस समय मन में क्या इच्छा होता है? कहते काम है राधिके व, राधा रानी जैसे कृष्ण स्वरूप का दर्शन करके उनको आलिंगन करने की इच्छा करती हैं, कृष्ण के मन में वैसे इच्छा होता है। इसलिए श्याम सुंदर स्वयं कहते राधा जी की प्रेम की महिमा इतना महिमा है, जो कि श्याम सुंदर भी जिस प्रेम की महिमा को पार नहीं पाते, और स्वयं राधा भाव दुति सुबलितम नौमी कृष्ण स्वरूपम, वो स्वयं राधा भाव और अंग शांति को लेकर के कलि युग में श्रीमन चैतन्य महाप्रभु का रूप में प्रकट हो करके, तब भी जा करके श्याम सुंदर का जो इच्छा को पूरी होती है। इसलिए राधा जी की प्रेम की महिमा इतना है। इसलिए हमारे प्रबोधानंद सरस्वती पाद बताते हैं, ब्रह्मेश्वरादि सुदुरुह पदार बिंदम, कहते जिनको चरण कमल, ब्रह्मेश्वरादि सुदुरुह पदार बिंदम, जिनका चरण कमल ब्रह्मा के लिए भी उपलब्ध नहीं है। ब्रह्मा आए, उन्होंने जब श्रवण किया स्वयं पराग पर्वत तो ब्रज में आए, उन्होंने आ करके कृष्ण के चरण में अपराध किया, लास्ट में उन्होंने यही प्रार्थना किया, पहले तो प्रार्थना किया ब्रज में कहीं पेड़ पौधा नहीं तो कोई जानवर रूप में जन्म हो, बाद में सोचा मैं इतने कभी सौभाग्य नहीं किया, ब्रज में कोई मेरा जन्म हो जाए, लास्ट में उन्होंने यही प्रार्थना किया, तद गुरी भाग्यमिह किम जन्म अकद्यम, ब्रज के बाहर जहां पर
भांगी चामार रहते हैं, कि वहां पर पत्थर रूप में मेरा जन्म हो जाए। ये जो बरसाना है, ये स्वयं ब्रह्मा बड़े कठोर तपस्या करके यहाँ पर ब्रह्मा चल रूप में यहाँ पर प्रकट है। राधा जी की मेरे ऊपर में सुंदर सुंदर लीला हो। कहते ब्रह्मेश्वरादि शंकर के लिए भी जिनका चरण कमल बड़ा दुर्लभ है, शंकर स्वयं गोपी बनने पर भी तब भी गोपियों ने गुलचा माल करके वहां से निकाल दिया उनको, वहां से निकाल दिया, वहां पर उन्होंने चौकीदार बने। और आदि जो स्वयं उद्धव भी ब्रज में आकर के केवल आशा मोह चरण रेणु बोल करके राधा जी केवल एक चरण को उन्होंने वंदना किया है। ब्रज में उद्धव आए, 6 महीना रहे, लेकिन उसको बाद में रह नहीं पाए, क्योंकि गोपियों की जो प्रेम, राधा जी का जो प्रेम उत्कर्ष तय करके सोचा मैं इसका अधिकारी नहीं हूँ। नारद स्वयं नारद कुंड में बैठ करके तपस्या कर रहे हैं और ब्रह्मेश्वरादि कहते कभी कभी आदि ईश्वर स्वयं कृष्ण के लिए भी राधा रानी का चरण कमल बड़ा दुर्लभ हो जाता है। राधा रानी कभी कुंज में मानिनी होकर अगर राधा रानी कभी बैठ जाती है वहां पर श्याम सुंदर को, राधा रानी को मनाने के लिए हमारे गोस्वामियों ने कितने तरह तरह से श्याम सुंदर कभी बटु कृष्ण का रूप धारण करते हैं, कभी माली हरिणी का रूप धारण करते हैं, कभी श्याम सुंदर चूड़ी बेचने के रूप, कभी श्याम सुंदर पता नहीं कितने कितने रूप श्याम सुंदर धारण करके श्रीमती किशोरी जी को मनाने के लिए जत की करिसु बहु सब फलो काकु बाणी। राधा जी का तो चरण छोड़ दो, उनको किंकरी को चरण भी कृष्ण कितने बार ताकु शब्द प्रयोग करते हैं। इसलिए राधा जी के चरण इतने दुर्लभ है। इसलिए स्मर गरल खंडनम मम शिरसि मंडनम देहि पल्लव पदव मुदारम, जहाँ पर श्याम सुंदर अपना मयूर मुकुट और बंसी को भी श्रीमती राधा जी को चरण में रख देते हैं। श्रीमती जी आप तो कृपा करके अपना मान को तो छोड़ दो। ऐसे श्रीमती राधा जी की चरण इतना दुर्लभ है, इतना दुर्लभ है। हम लोग आज उनको तत्व के ऊपर में हम लोग विवेचना करने के लिए जा रहे हैं, इसलिए ये तत्व कोई साधारण तत्व नहीं है। कहते जिस समय श्रीमती को रूप को कभी श्याम सुंदर कभी उनको दर्शन करते हैं, हमारे कृष्णदास कविराज गोस्वामी गोविंद लीला अमृत में वर्णना करते हैं, जिस समय राधा रानी वृंदावन में प्रवेश करने पर राधा जी की ज्योति से संपूर्ण वृंदावन उद्भासित हो उठता है और श्याम सुंदर जो रूप को दर्शन करके श्याम भी विमुग्ध हो जाते हैं और श्याम सुंदर राधा रानी की ज्योति छटा को देख करके श्याम सुंदर कहते हैं किम कांते कुल देवता, कहते ये है कौन, श्रीमती को देखकर कहते ये कौन है, ये क्या स्वयं कांति के स्वयं कुल देवता है, मतलब कांति स्वयं सौंदर्य, इसलिए ये महीना का नाम ऊर्जा व्रत है, इसलिए ऊर्जा मतलब शक्ति व सौंदर्य, इसलिए कहते ये कौन है, ये कांति का कोई कुल देवता है, जिस कांति को द्वारा स्वयं श्याम सुंदर का रंग भी जिस कांति में ढक जाता है, इतने सौंदर्य श्रीमती राधा रानी की। कहते किमुतवा तारुण्य लक्ष्मीरियम, कहते ये क्या संपूर्ण तारुण्य लक्ष्मी स्वयं, इसलिए स्वयं श्रीमती तारुण्यामृत कारुण्यामृत और लावण्यामृत ये तीन तरह का जो स्नान करती है श्रीमती राधा रानी, कहते ये क्या तारुण्य लक्ष्मीरियम संपद वाक्य माधुर्य तनुमिति, कहते ये कौन है, ये क्या साक्षात माधुर्य की साक्षात मूर्तिमान स्वरूप है, जिस माधुर्य को दर्शन करके श्याम सुंदर भी मुग्ध हो जाते हैं। इसलिए बंसी करान निपतित स्खलितम शिखंड भ्रष्ट चपितव वसनम ब्रजराज सुनु, जिनको दर्शन करके उनको मुरली उनको मयूर पंखा उनको कपड़ा कब शरीर से फिसक जाता है कृष्ण को भी पता नहीं चलता है, इतने सुंदर श्रीमती राधा रानी। कहते हैं लावण्य बन्यानु किम, ये क्या साक्षात लावण्य की, ये साक्षात बन्या लावण्य की साक्षात मूर्तिमान स्वरूप ये क्या है, ये तो किंबा आनंद तरंगिनी, ये क्या स्वयं आनंद ही साक्षात रूप में आनंद की जो तरंग आनंद की साक्षात क्या लहरी है यहाँ पर स्वयं प्रकट हो गई, नहीं तो किंबा अथवा पीयूष रसधारा श्रुति, श्रुति जी को रस की धारा बताया करते हैं, ये क्या साक्षात ये रस की स्वयं धारा है जिस रसामृत सिंधु में स्वयं श्याम सुंदर भी डूब जाते हैं। अभी बता रहे थे महाराज श्याम कराए श्याम रस मधुपान,
इसलिए जिस श्याम रूपी रंग में, श्याम रूपी समुद्र में श्री श्याम सुंदर गभी वो डुबा देती है, कहते कांता साबुत सामुदबा ममेंद्रिय गणा लादयंती गता। क्या ये साक्षात आनंद स्वरूपिणी मेरे इंद्रियों को ये साक्षात आनंद देने वाली, ये साक्षात आनंद स्वरूपिणी है। कहते जामे नेत्र चकोर चंद्र बस बदना नासालिंग पद्मिनी। कहते ये कौन है? कहते ये क्या नेत्र चकोर बदना, जैसे एक पक्षी होता है जो कि चकोर पक्षी, उसका केवल वो चंद्रमा का किरणों को ही पान करने वाली। श्याम सुंदर कहते हैं कि क्या मेरा नेत्र की ये राधा रानी चकोर, मतलब राधा रानी का दर्शन के बगैर श्याम सुंदर का जीवन बेकार है। इसलिए श्याम सुंदर जब तक श्रीमती राधा जी का दर्शन नहीं हो, राधा जी की कृष्ण का नेत्र की चकोर स्वरूपिणी श्रीमती राधा रानी अथवा नासाली की पद्मिनी, जैसे पद्म फूल को ऊपर में भौरा जैसे मड़राती है, ये क्या साक्षात पद्मिनी सदृश और मैं क्या भ्रमर है? भ्रमर बिना मधुपान के उसका जीवन कैसे है? इसलिए श्रीमती राधा जी की कृपा के मेरा जीवन कैसे रह सकता है? क्या ये साक्षात पद्मिनी? नहीं तो जी हाँ कोकिली का रसाल धारा कर नहीं हृदय अंजिता। कहते हैं ये क्या साक्षात कोकिली है? कोकिल जैसे आम्र मकुल को ग्रहण करता है, उसी तरह श्रीमती राधा रानी एक आम्र मुकुल है और श्याम सुंदर कोकिल बन करके जो आम्र मुकुल को खाने वाले। नहीं तो नेत्रांगना दवार्थ बारण सुधा स्रोत स्वती मूर्ति का। कहते क्या साक्षात आनंद की स्रोत सुनी है? नहीं तो फलितान मद भाग्य कल्प द्रुम। श्याम सुंदर कहते हैं क्या ये श्रीमती राधा रानी मेरे साक्षात भाग्य की कल्प द्रुम सदृश है, मतलब जब तक श्रीमती राधा रानी को दर्शन नहीं हो मेरा जीवन वृथा है। इसलिए राधा रानी को दर्शन करके श्याम सुंदर मुक्त हो जाते हैं। इसलिए यहाँ पर बताते हैं राधा कराव चित पल्लव बल्लरी के, राधा पदांक विलास मधुर स्थली के, राधा जस मुख खंगा बल के, राधा बिहार विपिने रमतांग मन में। श्री प्रबोधानंद सरस्वती कह रहे हैं कहते हे मन तुम्हारी इच्छा क्या है, तुम क्या चाहते हो? कहते मेरे मन में केवल यही इच्छा है राधा बदांग विलस मधुर स्थलिते, जहाँ पर श्रीमती राधा रानी के चरण के युक्त जो वृंदावन धाम है वही वृंदावन धाम ही मेरा केवल आश्रय हो। राधा जसमुख रमत खंगा बलिके, जिस वृंदावन धाम में श्रीमती राधा जी का गुण महिमा संपूर्ण गुंजायमान होता रहता है वही वृंदावन धाम में ही मेरा जीवन सर्वस्व वही वृंदावन धाम हो। नहीं तो राधा बिहार विपिने रमतांग मन में, जिस बिहार विपिने में जिस वृंदावन धाम में श्रीमती राधा रानी विहार करती हैं, वही राधा रानी जो विहार करते हैं मन, तो संपूर्ण उसी विहार भूमि में ये मन को संपूर्ण उसमें डुबा दो उस रस में, तभी ये जीवन की सार्थकता है। इसलिए हमारे जितने गोस्वामी वर्ग हुए, जितने गोस्वामी वर्ग हुए उन लोगों का यही इच्छा है। इसलिए आज हम लोग श्री बरसाना धाम में श्रीमती राधा जी को चरण में हम लोग आए, हम लोग श्रीमती राधा रानी और हमारे गुरु वर्गों को चरण में हम लोग प्रार्थना करेंगे, तब हमारा ऐसे सौभाग्य होएगा जो कि गुरु वर्ग का अनुगत्य में जत थी करीसु। नहीं तो तबई बास्मी न जीवामी त्वया बिना इति विज्ञाय राधे तम नयमामी चरणांतिके। कहते हे श्रीमती राधा रानी, हे श्रीमती राधा रानी, तुम्हारे बिना जीवन हमारे व्यर्थ जीवन है, कब ऐसे सौभाग्य होएगा जो कि राधा रानी का चरण में हमारे भक्ति प्रेम भक्ति प्राप्ति हो। हम यही बोलकर अपना वक्तव्य समाप्त करता हूँ। पंचा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यश्च अधिकानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो। पीछे से आफ्टर दिस एनिमल कैन ट्रांसलेट रामचंद्र और ही हिमसेल्फ कैन कम और कैन यू व्हाट ही हैज टोल्ड कैन यू देन एनी अदर रामचंद्र और उमा और एनीवन कैन और ट्रांसलेट
today time is over. In morning, very morning, as usual, you should be ready. Go to Nandagam. In the way, you should go to Prem Sarovar. Madanak bhav was manifested. After that, Shake, Rashastri, and so many past and also Gindola, Gopal Bhatt Goswami has done austerity. Bhajan. After that, Purnamashi Guha. Purnamashi, where he used to be there, worshipped by all devotees. Then, Vishakha Kunda. Oh, Rashastri. And where separation was the highest topic. There Brahmagi was there. And Uddhava went and his life was successful. But he could not become any Prajavasi. Only he became like a grass in Uddhava. He was not successful. He could not be a Dashi of Radhika or a. And then Lalita Kunda, where some man of Radhika is sent, Lalita's shrine with Krishna. Kunda, Kunja, Kuti of Lalita. And then we will go to Nanda Bhavan. Now where? Oh, Krishna, there. Mother Yashoda, Nanda Baba, Ram Bhaiya, and Lalita, and then return back here in this day. And taking prasadam of Gopashtami. So you should be ready. Very, very early morning, as usual. Before 7. And in morning, yes, like today, and you can keep classes in, returning back, but always keep this careful of time. Time should not. You and complaints are coming for Manu Maharaj and for you. That always hold. Day and night you are telling Harika and you still not saw it. So, get some concession. So, very sweet and very interesting Radha Tattva. Very good, very good. And so many. Yesterday, tomorrow, Srimati Shyamrani, and so many. Madhav Maharaj, Madhav Maharaj. Oh, I have so many. Ashok Maharaj, other people. Just in case Gurudev calls me up. Hare Krishna. Some devotee has requested for initiation and some are living and some has lived already. So tomorrow early in the morning, 5 o'clock will be some initiation. So who has desire for initiation, please register your name after class with Brajanath Prabhu, where Gurudev is hosting. So
who has requested for initiation or who want to request for initiation, they can register their name with Brajanath Prabhu just after class over there in Bindani Dharmasala. And initiation of tomorrow, 5 a.m. Yes. And day after tomorrow also, both day. Now, so many plus, so many are leaving. No, no. So tomorrow will be Harinam and day after tomorrow will be Brahman initiation. So who want first initiation, please register your name just after the class with Bhajanath Prabhu. And for second initiation, they can register their name tomorrow after lunch or afternoon, 4 o'clock or 5 o'clock with Bhajanath Prabhu or with myself. And for male, they have to shave their hair, they have to keep sikha, and they can register their name. Hare Krishna. For all. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Rama. Have you picked it up? Your bag? Your bag? Yes? You leave me here?